तो ये है बॉस का ड्राम है, बॉस वॉशिंग मशीन का ड्राम है। ज़्यादा वॉश वॉशिंग मशीन का ड्राम जो है वो सील होता है, बट ये हमें जो मिला है ये कोई सील नहीं है। ये जो नाट दिखाई दे रहा है, ऐसा नाट अगर आपके वॉशिंग मशीन में मतलब सील नहीं होगा तो ऐसा नाट होगा। देखिए 1 है, 2 है, 3 है, ऐसा नाट देखो है, 4 है, 5 है। ये खोलने से क्या होगा, आपका जो ये जो ड्राम है ये दोनों तरफ खुल जाएगा। तो खोलने के बाद अंदर का जो ड्राम होता है स्टील का, स्पाइडर और ड्राम, ये हम लोग निकल के उसको रिपेयर या रिप्लेस करेंगे। तो अभी खोलता हूँ इसको, देखिए, उसके बाद आपको दिखाएंगे ड्राम कैसे निकल जाता है। तो पूरे नाट इसको खोलना पड़ता है। इसका जो स्क्रू और नाट भी होता है ये है आपका 1 2 3 6 स्टार का, 6 स्टार का नाट है। ये देखो आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है। नाइटर ये जो नाट है चेंज करना पड़ता है। ये नाट बहुत मुश्किल से खुलता है, मतलब काफ़ी नाट होता है, कम से कम 15-16 नाट होगा। तो इसको खोलना पड़ता है। तो अभी हम लोग सारे स्क्रू देखो नाट खोल दिया, हर 4 तरफ, हर मतलब हर जगह पे स्क्रू होता है, सारे स्क्रू हम लोग खोल दिया। अभी इसको ड्राम खोलेंगे। देखो स्पाइडर क्या हुआ, स्पाइडर टूट गया। और ये स्पाइडर क्यों टूटता है पता है, जब कोई ड्राम का आयरन से, आयरन ये जो आयरन के वजह से ख़राब हो जाता है, देखिए ये जब टूट जाता है वॉश मशीन का तो ड्राम ख़राब हो जाता है, बस और कुछ नहीं। इसको स्पाइडर, इसको बोलता है स्पाइडर। स्पाइडर को हम लोग चेंज करेंगे, बस ठीक हो जाएगा। तो स्पाइडर टूट गया है। तो देखो, तो हम लोग ड्राम उठा दिया। ये पार्ट है, ये पार्ट अलग नहीं होता, इसके लिए दिक्कत होता है सब। ये सब चीज़ हम लोग चेंज करेंगे, अभी नया लगाएंगे। और हीटर, ये है हीटर। हीटर भी ख़राब हो गया। देखो हीटर को ठीक से अगर देखोगे, देखो टूट गया, मतलब हीटर भी ख़राब है, पूरे हीटर टूटा हुआ है। ये भी चेंज करेंगे हम लोग। हाँ, तो और भी कोई जानकारी लेना है तो वीडियो में हमें कमेंट करके बताइए, हम आपको बता देंगे।